स्वागत है हमारे चैनल पे कन्नड़ टायर। तो गाइस वापस आ गए अपन टायर चेंज कर रहे हैं आज। तो सुबह उठेला हो, ये भी देखो चड्डे वड्डे पे आ गया हो बाहर। तो बाद में सोचा बाद में नहीं कराऊंगा क्योंकि गर्मी होएगा बहुत। तो अभी आपको बैक सीन का दिखाता हूँ, ठीक है। टायर भी ला के रख दिया है यहाँ पे। टायर चेक करो गाइस, ले इधर आ, ये खोल, इसका अपन नहीं खोल। टायर चेक करो गाइस, बताओ कैसा, कमेंट करो फटाफट। बस करो, चेक करो गाइस। अभी आगे का देखो, गाड़ी आगे का चेक करो गाइस, मस्त। तो ये आपने वही भोला भाई का गैरेज, शानू भाई टायर खोल रहे। लगाओ क्या? गाइस गिरते बच गए, गिरते बच गए भाई। क्या हुआ शानू भाई? गिरेगा नहीं चाहिए तो उसको बोलता हूँ पकड़ के रखने को। हाँ इतने पे तो नहीं गिरेगी। तो गाइस अभी गिरते बची है तीनों ने पकड़ लिया आके फटाफट। तो चलो टायर लेके जाता हूँ फटाफट, वहाँ पे दिखाता हूँ आपको सीन, ठीक है। मिलता हूँ। क्या लगा रहे हो भाई? ऑयल है गाइस, फिटिंग होने के लिए। राइट साइड ये वाले, तो मैं से खड़े ना, तो ये साइड इस साइड। हाँ गाड़ी से सीधे रहेगी ना।
थोड़े लग गए अपने, वो टायर फिट ही नहीं हुआ। तो अभी हाथ देखो पूरा गंदा एकदम दोनों भी। तो अभी भोला बोल रहा है कि दूसरे है मेरे पहचान का, उससे चल हो जाएगा। तो देखते उधर जाके फटाफट, ठीक है। तो वहाँ का शॉट दिखाता हूँ आपको। डीओ को देख लो गाइस, हार्ट मॉडिफाइड है। क्या शानू भाई, इस पीछे का टायर फिट हो गया है। भोला भाई की इधर जीते गए तो उसने फिट कर दिया है। अभी आगे का टायर खोल दिया हम लोग ने। क्या शानू भाई, चलो फिर अभी आगे का टायर खुल गया है, इसको फटाफट चेंज करा के आते हैं। तो मिलता हूँ तुम लोग को बाद में फिर। चलो चलो किसान देखो गाइस, देख रहे हो भाई, ये सब करना पड़ता है टायर चेंज करने के सामने। देखो क्या मरना पड़ता है। तो गाइस शो टाइम पे आपने इतनी बड़ी दुकान देखी थी और ये छोटी दुकान में अपना काम हो गया है। पीछे का टायर ये भाई ने बिठाया अपने गाड़ी का। तो अभी आगे का टायर बिठाने जा रहे हैं अपन, ठीक है। वहाँ पे गया था, वो लोग बिठा नहीं पाए, ये दुकान में अपन ने बिठा लिए। तो पीछे का टायर फिट हो गया है, अभी आगे का टायर ये डालने जा रहे हैं अपन ये वाला। तो फिटिंग करते टाइम तुमको दिखाता हूँ, चलो ठीक है। तो चलो घर की तरफ, मतलब गैरेज की तरफ। हे भोला, व्हाट्स अप भोला चोई, ऊपर ला रहा क्या? बहुत तेज हवा चल रही है, कूलर है भेड़ चो बड़ा। देखो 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 किसको देख रहा है, भोला। आगे गाइस गैरेज पे, ठीक है। ओ भाई, हो बुटला भाई, अपना मनीष भाई। क्या बोलते भाई, बहुत संभाला गाड़ी, इसने पकड़ के रखा है कि वन साइड गिर ना जाए। टायर हो गया फिट करके, फटाफट यहाँ पे फिटिंग करते। शानू भाई उठो ना यार। क्या मनीष भाई, अरे स्माइल तो देखो भाई की। ओ भाई बहुत टाइम कर दिया तुमने। हाँ, बहुत इज्जत से बात कर रहा लौड़े। तो गाइस देखो हो रहा है फिटिंग अब। मेरे को ये बात की हंसी आ रही है, अपन उतने बड़े इसमें गए, मतलब वो रहता ना वो टायर का शोरूम, उसमें गए, उसने ये टायर नहीं बिठा पाया। और आप ब्लॉग में चेक करना, वो जो छोटी सी दुकान, उसने भाई ये टायर फिट कर दिया ये। तो भाई कभी कभार छोटी दुकानों पे भी चले जाया करो, वहाँ पे भी काम हो जाता है। अपन सोचते कि वो लोग नहीं कर पाएंगे, पर कर देते वो लोग भी। फोकट के 150 रुपये वहाँ चले गए इसको फिट करने के चक्कर में, और फिटिंग भी नहीं कर पाया। और ये भाई ने 100 रुपये लिया और फिट हो गए। यू नो दिस मैन करण राइट्स। बहुत टाइम लग गया गाइस यार। कपड़े की भी हालत देखो, सुबह खाली चाय पी के निकला था, तो नाश्ता भी नहीं किया था। तो अभी जाएगा खाना वाना खा के सोता हो थोड़ा। कल से व्लॉग शूट करेंगे ना भाई लोग, फिर टायर चेंज। और कल मेरा ग्लव्स भी आ जाएगा, मंगाया था मैंने फ्लिपकार्ट से, तो उसका भी खोलूँगा तो दिखाऊँगा आपको। आता रहा है। हाँ भाई की कटिंग देखो गाइस, एक बार कटिंग चेक करो यार। पागल है। चलो ऐसे करंट राइड्स हटा के पागल राइड्स डाल दो। हाँ स्माइल देख रहे हो। अच्छा सही से बता, तेरी गर्लफ्रेंड कितनी है? सही से बताना। एक ही है। एक ही है? किस किया है? हाँ किस किया है? मैंने नहीं किया, उसने की। उसने की है। आज
ये कटिंग का हाल है सब। हाथ देखो मत गाइस, करो नहीं तो गिर जाएगा गिर जाएगा। क्या गिरेगा? गाड़ी। अच्छा गाड़ी गिरेगा। गाइस ये चेक करो, टायर चेंज, क्या सेक्सी दिख रहा है भाई। पीछे से फुल कावासाकी, वो भी लेंगे भाई एक दिन, ड्रीम है अपनी ZX 10R। तो पीछे से चेक करो लुक। अभी आगे से दिखाता हूँ तुमको, आगे का देखो भाई, अतली जहर है, देख रहे हो? यहाँ से देखो, यहाँ से। तो हो गया गाइस बाइक रेडी। तो ये देखो अपना हालत। शुक्रिया भाई, बहुत हेल्प की तुमने। पीछे का टायर बहुत सेक्सी दिख रहा है गाइस इनको। क्या बोलते फिर, बर्नआउट बनता है क्या? कमेंट करो फटाफट, बर्नआउट मारूंगा, ठीक है? तो चलो भाई, लव यू ऑल। कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, ठीक है? मिलता तुमको बाद में।